फहद मिनी ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है दोस्तों। गुड मॉर्निंग। ये टाटा जेस्ट कार है, 2018 मॉडल है। इसका गियरिंग से आवाज़ आ रहा है चक्का का। ये चक्का घुमाने पर एक आवाज़ है, तो इसका बियरिंग आज हम लोग चेंज करेंगे। चक्का घुमाने पे इतना आवाज़ आ रहा है कि लग रहा है कि टूट गया है। चक्का हिल भी रहा है, इतना आवाज़ है कि चक्का हिल भी रहा है, लगता है कि टूट गया है। ये नैकिल हम लोगों ने खोल लिया है। इसका बियरिंग निकालता हूँ पहले। इसे मारने पर खुल जाता है। मैंने खोल लिया था, अब इसको खोलूँगा। देखिए ये बियरिंग हल्का हल्का मारने पर ही निकल गया, मतलब इसका नैकिल ख़राब है। अभी मैं बियरिंग अगर चेंज कर देता हूँ तो फिर बियरिंग ख़राब हो जाएगा। इसका देखिए आउटसाइड में दाग होगा नैकिल का। देखिए ये बियरिंग का दाग है, बियरिंग का मतलब ये बियरिंग इसके अंदर में घूम रहा था। नैकिल ख़राब है, तो नैकिल में प्रॉब्लम है। हम लोग कुछ मैकेनिक लोग हम लोग क्या करते हैं, नहीं जानते हैं इतना, तो इसको चेंज कर देते हैं बियरिंग को। बियरिंग चेंज करने से फॉल्ट ख़त्म नहीं होगा, प्रॉब्लम फिर से हो जाएगा। बियरिंग ज़्यादा दिन तक चलेगा नहीं। ये नैकिल को हमको फेंकना पड़ेगा। नैकिल का बियरिंग ऐसे जाम जाना चाहिए। देखिए ऐसे जाम जाएगा तभी काम करेगा। ये आराम से खुल गया था, इसीलिए ये बियरिंग बार बार ख़राब हो जाता था। वो कस्टमर बोला कि बियरिंग मैं कुछ दिन पहले ही लगाया, ख़राब हो गया, इसीलिए ख़राब हो गया था। और नया नैकिल है, ये नया नैकिल लगा दिया। अब इस पे फिटिंग